بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے جناب, تو آج ہم بنائیں گے کوئز اپلیکیشن, سٹارٹ کرنے والے ہیں اس پروجیکٹ کو. ٹھیک ہے, اور بالکل لاسٹ تک اسے کمپلیٹ کر دیں گے. جس کے اندر کیا ہوگا, جو دو اس میں یوزرز ہوں گے, ایک یوزر ہوگا ایڈمن اور ایک یوزر ہوگا جو کامن یوزر ہیں جو ایگزام لیں گے. ٹھیک ہے, جو ایگزام اٹینڈ کریں گے. تو جس جو ایڈمن پینل یا ٹیچر پینل ہوگا, وہ اس کے اندر ہمارے پاس فیچرز ہوں گے کہ وہ ایگزام میں نئے کوشچنس ایڈ کر سکتا ہے, صحیح ہے. اور جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس ایگزام کے اندر انرول ہو سکتے ہیں, یعنی اور ٹیچر ان کو روم نمبر یا جو بھی چیز شیئر کرے گا, اور وہ اس روم نمبر کو گیٹ کر کے کیا کر سکتے ہیں, اس روم میں انٹر ہو کے وہ ایگزام دیکھ سکے. یا صحیح ہے, تو اس میں یہ ہمیں کروانا ہے. اور اسٹوڈنٹس جو ہیں, مطلب ابھی ہم اس کے اندر وہ پوسٹ بیک والا کام نہیں کریں گے, مطلب ایجیکس وغیرہ یوز نہیں کریں گے, اور ڈائریکٹ ہم ریزر سنٹیکس پہ ہی اس پہ کام کریں گے شروع سے ہی. بعد میں اینگولر وغیرہ کے تھرو اس کو بعد میں بہتر بنا سکتے ہیں, صحیح ہے. تو ابھی ہم چلتے ہیں اس کی طرف. اور اسٹوڈنٹ جس جس کوشچن پہ جو جو انڈیویجولی مارک کرے گا, اس کے آنسرز بھی جو ہیں وہ آئیں گے, کہ اس نے کریکٹ مارک کیا تھا یا رانگ مارک کیا تھا, یا اس نے کون سا آنسر مارک کیا تھا, صحیح ہے, یہ بھی آئے گا. اور دوسرا کیا کرنا ہے ہمیں اس کے ساتھ ساتھ, ایک چیز اور رکھنی ہے کہ اسٹوڈنٹ کا رزلٹ آؤٹ پٹ وہ تو لازمی آنا, ٹھیک ہے. اور ایک فیچر اور, رینڈم کوشچنز آئیں گے کہ آس پاس اگر لوگ بیٹھے ہوئے سیم پی سی کے اوپر سیم ایگزام دے رہے ہیں, تو بالکل سیم کوشچنز نہیں آئیں گے ان کے, رینڈملی آگے پیچھے وہ کوشچنز آئیں گے, صحیح ہے. تو ہم یہ کریں گے اس میں. تو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے آج بنائیں گے اس کا ڈیٹا بیس, کریٹ ڈیٹا بیس ڈی بی کوئز کے نام سے اس کو بنائیں گے. ایگزیکیوٹ یوز کریٹ ٹیبل ٹی بی ایل انڈرسکور ایڈمن کے ٹی انڈرسکور آئی ڈی انٹیجر آئیڈینٹی انڈرسکور نیم اینڈ وارڈ چار ناٹ نل پاسورڈ اوکے. یہ ایک ٹیبل بن گیا ایڈمن کا, کریٹ ٹیبل ٹی بی ایل انڈر اسکور کوشچنس, اور کوشچن انڈر اسکور آئی ڈی انٹیجر, یہ پورا یہاں پہ آ جائے گا. آئیڈینٹی پرائمری کی, کوشچن انڈر اسکور ٹیکسٹ این ورڈ چار, لینتھ اس کی میکس رکھ دیں گے, اور ناٹ نل. اسی طرح سے کاپی اینڈ پیسٹ, آپشن اے ناٹ نل یونیک, بی سی بی اینڈ سی, آپشن ڈی, اور یہ والا ہو جائے گا کریکٹ آپشن, کریکٹ آپشن سی او پی, کریکٹ آپشن, صحیح ہے. کریکٹ آپشن یونیک نہیں ہوگا, جسٹ بیکاز کہ وہ ان میں سے کسی ایک سے میچ کرتا ہوگا, صحیح ہے. اور یہ ہم نے یہاں پہ کر دیا ایگزیکیوٹ. اس کے بعد ہم بنائیں گے کریٹ ٹیبل ٹی بی ایل انڈر اسکور اسٹوڈنٹ اور یہ پورا جو ایڈمن کے پاس ہے ویسے ہی ایک ٹیبل اسٹوڈنٹ کے پاس بھی ہوگا, بس یہاں پہ ایس. اور بھی مزید انفارمیشن وہ اپنی ڈال سکتے ہیں, امیج ایکسیٹرا, تو امیج بھی ڈلوا دو, ایس انڈر اسکور امیج
nvarchar, यहाँ कर दो मैक्स, नॉट नल हटा देते हैं, कुछ लोग इमेज नहीं भी है, चलो रख लो, सही है, कॉमन ही है यहाँ पे, इसका एरर आ रहा है। कंट्रोल ओके, अब जो बनेगा टेबल वो बनेगा सेट एग्जाम का, क्रिएट टेबल टीबीएल सेट एग्जाम, और इसके अंदर एग्जाम अंडरस्कोर आईडी इंटीजर आइडेंटिटी प्राइमरी की, एग्जाम की डेट डेट टाइम एग्जाम अंडरस्कोर, अच्छा प्राइमरी की स्पेलिंग गलत है, एग्जाम डेट हो गई, एग्जाम ये हो गया, सही है, और क्या हो सकता है इसके अलावा, एग्जाम आईडी एग्जाम डेट, हाँ जी, और इस एग्जाम के अंदर कौन कौन से क्वेश्चंस आए हैं, ओके इसके अंदर फिर फॉरेन की आएगी स्टूडेंट्स की, कि कौन कौन से स्टूडेंट ने इसमें पार्टिसिपेट किया इस एग्ज़ाम में, इंटीजर फॉरेन की रेफरेंसेस स्टूडेंट का टेबल टीबीएल स्टूडेंट, और इसके बाद यहाँ से इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे, ओके ये इनफ इंफॉर्मेशन होगी इस एग्ज़ाम के बारे में, जो इस एग्ज़ाम को, और इस एग्ज़ाम का कोई नाम भी रख सकते हैं हम, एग्जाम अंडरस्कोर नेम एंड वर्चार लेंथ इज 20 नॉट नल, और लेंथ इसकी 20 से थोड़ी ज़्यादा कर दो, 50 कर दो, ठीक है भाई, अब यहाँ इसको एग्जीक्यूट, और लास्ट टेबल होगा स्कोर का, क्रिएट टेबल, या फिर इसी के अंदर ही स्टूडेंट का आप स्कोर भी सेव करा सकते हो, और मैं इसको करता हूँ ड्रॉप टेबल, और यहाँ पे स्टूडेंट का स्कोर STD द स्कोर स्कोर, और स्कोर इंटीजर में ही होगा, सही है, आगे अब बिल्कुल रेडी, अच्छा जी, अब ये हमने क्विज एप्लीकेशन ओपन की हुई है, इसके अंदर होम कंट्रोलर बाय डिफॉल्ट आ रहा है, इसमें हम जाएंगे डेस्क पेज पे जाएंगे, गो टू व्यू, और यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है अभी, और लेआउट के अंदर आएंगे, पहले लेआउट पे काम करना चाहिए, शेयर्ड लेआउट, लेआउट के अंदर अब इतनी सारी चीज़ें ऊपर आ रही हैं, होम इंडेक्स अबाउट ये सब कुछ निकाल दो, इसकी भी हमें ज़रूरत नहीं है, सही है, होम की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, अब जो कोड करना है एक दफ़ा इसको रन करके देखो बिना नेविगेशन के ये कैसा लग रहा है, कुछ इस तरह का आ रहा है, ठीक है, जहाँ पे लिखा हुआ ना एप्लीकेशन नेम, उसको वहाँ से चेंज कर दो, इसकी भी ज़रूरत नहीं है, इसको भी निकाल दो, ओके अब यहाँ पर है यूएल नेवर, ठीक है, इसके अंदर लिखेंगे एक यूएल बनाएंगे रजिस्टर और एक बनाएंगे लॉगिन का, सही है, एट द रेट
या फिर एंकर टैग ही लगा दो, एंकर टैग से भी काम हो जाता है। यहाँ पे एंकर टैग लगाया, एल आई लिस्ट, लिस्ट के अंदर हमने लगाया एंकर टैग, और एंकर टैग के अंदर हमने लिखा एच रेफ ब्लैंक, और इसके अंदर लिखेंगे लॉग इन एज टीचर, कॉपी करेंगे और इसको पेस्ट करेंगे, लॉग इन एज स्टूडेंट ये लिखेंगे इसमें, सही है। और यहाँ पे लिखेंगे एट द रेट एच टी एम एल डॉट एक्शन लिंक, और इसको हम भेजेंगे यहाँ पे एक्शन पे, जिसके अंदर एक होगा लॉग इन एस, आगे लॉग इन टी लिख दिया, यानी शुरू में टी लगा दो, टी लॉग इन टीचर लॉग इन कॉमा कंट्रोलर का नाम। अच्छा, इसको एक्शन लिंक नहीं, एक्शन देना, एक्शन लिंक वो होता है जिसमें नेम देना होता है, एक्शन, सही है। बस यहाँ कंट्रोलर का नाम आएगा होम, सेम फॉर द स्टूडेंट लॉग इन, कॉपी करा सो, और यहाँ वाले एच रेफ पेस्ट, और यहाँ पे इसको एस लॉग इन कर दें, सही है। डिज़ाइन के हिसाब से इस तरह से एरर आ रहा है, तो मैं ये जो कोड है ना मेरा ये वाला, इस कोड को ऐसे रिमूव करके, ये जो पहले वाला सिंपल एच टी एम एल एंकर टैग से काम नहीं बनेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखूँगा टीचर लॉग इन, और यहाँ टी लॉग इन इसका नाम रख दो, सही से इसको कॉपी करा वैसे ही, स्टूडेंट लॉग इन इसका नाम रखा एस लॉग इन, सही हो, देखो इस तरह से लिखा हुआ आ रहा है टीचर लॉग इन स्टूडेंट लॉग इन। अभी इस पर क्लिक करेंगे तो एक्शन नहीं है इसका हमें, तो इसके एक्शन को डिफाइन करेंगे। अच्छा जी, अब एक्शन पे जाने से पहले यहाँ पर क्या करेंगे, मॉडल ऐड करेंगे, राइट क्लिक ऐड और कंट्रोलर, इसमें करेंगे ये वाला, सॉरी कंट्रोलर सेलेक्ट कर लिया, मॉडल ऐड न्यू आइटम, यहाँ से डाटा सेलेक्ट होगा, डाटा से रेडियो एंटिटी डाटा मॉडल ई एफ डिज़ाइनर, और न्यू कनेक्शन एस क्यू एल सर्वर कनेक्ट डॉट से टेक, और यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लूँगा क्या नाम रखा था डीबी को, इसके नाम से इसको रखा था, यस इसको लेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट, यहाँ से ये सारे टेबल सेलेक्ट कर लेंगे, टेबल वन नाम का कोई टेबल नहीं है, बस फिनिश। ओके कर दिया, अच्छा जी देखो ये आगे बना बनाया उस पहले से, अब मुझे क्या करना है, इस पे जाना है मॉडल पे, मॉडल के अंदर सबसे पहले मुझे क्या लॉग इन एस एडमिन करना है, एडमिन पे जाऊंगा और यहाँ पे कुछ एनोटेशन ऐड करूँगा, डिस्प्ले कंट्रोल डॉट, सही है, एनोटेशंस नहीं आ रही, स्पेलिंग गलत है, डिस्प्ले डिस्प्ले, देखो कंपोनेंट ऐड हो यूजिंग सिस्टम डॉट कंपोनेंट मॉडल डेटा एनोटेशन, इसका नाम दिया नेम इक्वल्स टू एडमिन नेम, सही है, और कॉपी किया इसको नीचे यहाँ पे लाए, और यहाँ पे कहा पासवर्ड, सही है। अच्छा, और रिक्वायर्ड लगा दिया इस पर,
REQUIRED सजेस्ट कर रहा था, वही स्पेलिंग होनी चाहिए ये वाली। रेगुलर एक्सप्रेशन भी यूज़ कर सकते हैं बट मैं अभी नहीं करूँगा। एरर मैसेज इज इक्वल्स टू दिस स्टैटिक, यानी वो कहेगा कि भाई फिल करना ज़रूरी है। सही, कॉपी एंड पेस्ट सेम। अब मैं एडमिन लॉगिन एज एडमिन को बनाने वाला हूँ, यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे पर यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और उस एक्शन का नाम क्या है लेआउट के अंदर, टी लॉगिन, यहाँ पे पेस्ट। सही है, एड व्यू। और अब यहाँ से देखो बना बनाया कोड मिल जाएगा, क्या ज़रूरत है। क्रिएट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मॉडल टी वी एल एडमिन इसको सेलेक्ट किया और इसे ऐड कर, कह रहा है कि कंपाइल करो एक दफ़ा कोड, कंट्रोल शिफ्ट बी, एड व्यू, क्रिएट का टेम्पलेट, टीवी एडमिन। सही, इससे फायदे क्या, बना बनाया व्यू आ गया देखो इस तरह से। और जो मैंने एनोटेशंस लिखी हैं उनकी वजह से नेम भी प्रॉपर आ गए होंगे। यहाँ पे देखो बैक टू द लिस्ट लिखा हुआ रहा है, इसको चेंज करके क्या कर दो, रजिस्टर नाउ। बट रजिस्टर नाउ की यहाँ ज़रूरत नहीं है, बैक टू द लिस्ट की भी ज़रूरत नहीं है, इसको रिमूव कर दिया। सही है, और ऊपर ये देखो ये हेडिंग वेडिंग है, इनको सही कर दो। लॉग इन एस एडमिन ये मैंने लिख दिया यहाँ पे। और कहीं पे कुछ आ रहा था, नहीं आ रहा था। ओके, टी वी एल लॉग इन लिखा आ रहा था ना टॉप पे, इसको निकाल दो। फिनिश, अब इसके बैकएंड पे कोड करना है इसके लॉगिन का। एडमिन को जो है पहले से आईडी बनी हुई होगी तो उसकी रजिस्ट्रेशन की आईडी नहीं होगी। सेम हमें यही काम करना है किसके लिए, स्टूडेंट के लिए। स्टूडेंट के पास अब जो एट्रीब्यूट्स हैं इस चीज़ को कॉपी कर लिया मैंने, यहाँ पे किया स्टूडेंट आईडी के साथ, यही किया पेस्ट। अब यहाँ एरर आएगा कंट्रोल डॉट, पासवर्ड के साथ भी यही करना है। पासवर्ड बस, इमेज के साथ क्या करना है वो कॉपी किया, सो यहाँ पे पेस्ट किया, कहा कि इमेज, और यहाँ से रिक्वायर्ड डालो। अब वहीं कंट्रोलर पर आए, कॉपी किया पेस्ट, एस लॉगिन, ऐड व्यू, और यहाँ पे भी यही कोड होगा क्रिएट। और यहाँ से टी वी एल स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे ऐड। सही, अब लॉगिन करते हुए तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इमेज की, तो इमेज वाला यहाँ से फॉर्म ग्रुप डिलीट। सही है जनाब, अब ज़रा कंट्रोलर के ऊपर आके चला के देखो, बाकी कोड हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे इसको आगे। कंट्रोल पे क्लिक किया, देखो टीचर लॉगिन, तो ये देखो टी लॉगिन पे ले जाता है, स्टूडेंट लॉगिन, लॉगिन एज स्टूडेंट पे ले जाता है। सही है, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में करते हैं।